नमस्कार दोस्तों, डेल का एक लैपटॉप आया है। उसमें SSD और रैम डालना है। ठीक है, तो आइए डेल है, डेल एक्सपीरियन 15 से 3000 सीरीज है, डेल का सीरीज का है। ठीक है, चल तो रहा है, ऑन कंडीशन में भी है। और डेल एक्सपीरियन 3000 सीरीज का है लैपटॉप ये। ठीक है, ऑन हो जा रहा है। ठीक है, कोर i3 में है। ठीक है, तो इसे ओपन करना है और SSD और रैम डालना है। ठीक है, आइए दोस्तों, इसको खोलने जा रहे हैं। चलिए खोलने जाते हैं। सॉरी, ये इसका बैटरी है, बैटरी निकालना होगा। बैटरी निकले। ठीक है, बैटरी साइड किया जा रहा है। ठीक है, और इसको सॉरी, और यहाँ पे इस साइड कर ले। यहाँ पे इसका स्क्रू पे दिया हुआ है, इसको खोल लिया जाएगा। ठीक है, इनको सही रख दिया गया। इसको स्लाइड करेंगे पीछे की तरफ से, खुल जाएगा। ठीक है, ये हार्ड डिस्क है और ये रैम है। सिंगल स्लॉट का रैम है, देखिए ऐसे हटाया जा रहा है। सिंगल स्लॉट का रैम है, DDR3L 4 GB का DDR3 है इसमें, है ना। 8 GB कर दिया जाएगा तो बेस्ट हो जाएगा। और ये है हार्ड डिस्क है। ठीक है, अब किस कंपनी का हार्ड डिस्क लगा हुआ है इसमें देखा जाए, खोला जा रहा है। सैमसंग कंपनी का है हार्ड डिस्क ये, और 1000 GB है। ठीक है, 1000 GB का हार्ड डिस्क है ये। तो इसे हटाया जाएगा और वो लगाया जाएगा, क्या चीज़, SSD लगा के देखा जाएगा क्या स्पीड बन रहा है इसका। पहले लेकर आ गए, कंसिस्टेंट कंपनी की है, 128 GB फिलहाल लगा रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी हार्ड डिस्क है ही है स्टोरेज करने के लिए। ठीक है, केवल प्रोग्रामिंग बेस के लिए इसको 128 GB SSD लगाया जा रहा है। ठीक है, और ये सामने है, सामने ही खोला जा रहा है 128 GB। ठीक है, फिलहाल ऐसे ही लगाया जा रहा है। जब काम अच्छा हो जाएगा इसको फिट कर दिया जाएगा। और रैम 4 GB है, इसको 8 GB लगा के देखिए। ओके सर, रैम ला दिया हूँ, 8 GB का है। ठीक है, 8 GB। अब इसे 8 GB का रैम इसमें स्लॉट पर डाल दीजिएगा, क्योंकि इसमें सिंगल स्लॉट है। डुअल स्लॉट है तो 4 GB का भी डाल देता, या 8 GB के 2 ठो डाल देता। ठीक है, इसको इस पर मिल गया, इसको अब कर दिया जाए। ठीक है, अब इसे ऑन करके देखा जाए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। जस्ट सेकेंड, कैमरा को इधर ला लें। ओके, थोड़ा ये धुल धक्का गया। चलो ठीक है, लाइट ऑफ कर दूँ इधर का। दिखने में आसान हो। ठीक है, दिख रहा है। और चार्जर लगाना है, चार्जर ये रहा, चार्जर लगा दिया गया, चार्जर लगा दिया गया। ये साइन करने लगा पावर लाइट का। ठीक है, ऑन करने जा रहा है, ये ऑन कर दिया गया है। ठीक है, डिस्प्ले देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये देखना होगा। डिस्प्ले भी आ गया है। ठीक है,
हाँ इसलिए आ गया। अभी बूट फेलियर बता रहा है ये, देखा है बूट फेलियर। इसमें क्या है कि अभी न्यू SSD डालेगा इसमें, तो OS है नहीं तो क्या ये ढूंढेगा। बूट करने के लिए कुछ चाहिए ना ऑपरेटिंग, तो ऑपरेटिंग करना भी पड़ेगा। चलिए ऑपरेटिंग करके देखते हैं।